ऑफ रोडिंग करते हुए गाइस 3 सुपर बाइक देख सकते हो आप लोग। लाओ जी लाओ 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 लाओ। अरे अरे एक्सीलेटर दो ना बढ़िया से थोड़ा से। ये कावासाकी का 100 सीसी का इंजन देख सकते हो गाइस, 100 इंजन का ये मेरा ड्राइवर। एंड ये होंडा का CBR देख सकते हो गाइस। अरे वाह क्या भाई 100 सीसी लेके भी ये लौड़ा।